नमस्कार, राष्ट्र को समर्पित ओटीटी इंडिया में आपका स्वागत है। मैं हूं रोशनी सिंह। भारतीय सेना देश की सेवा में तत्पर ही रहते हैं। वहीं उन्होंने कश्मीर में एक और बेहतरीन काम किया है, जी हां, जिसकी प्रशंसा हर तरफ हो रही है। सेना ने मशहूर पर्यटक स्थल गुलमर्ग में करीब 106 साल पुराने शिव मंदिर का जीर्णोद्धार किया है। जी हां, आपको बता दें कि करीब 3 महीनों से सेना ने इस मंदिर की मरम्मत की। उसके बाद इसे फिर से पर्यटकों और स्थानीय लोगों के लिए खोल दिया गया है। जी हाँ, यह मंदिर वर्ष 1915 में महाराजा हरि सिंह की पत्नी महारानी मोहिनी बाई सिसोदिया ने बनवाया था। इस मंदिर की देखरेख एक मुस्लिम परिवार करता है। आपको बता दें कि गुलमर्ग में पर्यटन स्थल पर एक शिव मंदिर है। इस मंदिर की हालत जर्जर हो गई थी। मंदिर से लेकर सीढ़ियों तक की हालत खराब हो गई थी। इसी मंदिर मेरा जोश आपको बता दें कि मंदिर में राजेश खन्ना की फिल्म आपकी कसम का गाना जय जय शिवशंकर भी फिल्माया गया था। जी हाँ, लेकिन पिछले 3 सालों से इस मंदिर की मरम्मत तक नहीं करी गई। कोरोना के इस दौर में वैसे ही कश्मीर में पर्यटक कम आ रहे हैं। ऐसे में सेना की तरफ से इसी समय को चुनते हुए 3 महीनों पहले मंदिर की मरम्मत काम को शुरू किया गया। वहीं आपको बता दें कि अब मंदिर फिर से तैयार हुआ है और इसे लोगों के लिए खोल दिया गया है। जी हाँ, सेना ने मंदिर और सीढ़ियां दोनों को तैयार किया है, जिससे मंदिर देखने में काफी सुंदर बन गया है। साथ ही बता दें कि सेना ने मंदिर के पास फूल के पौधे भी लगाए हैं, जिससे मंदिर के परिसर में 4 चांद लग गया है। आज की खास खबर में बस इतना ही। आगे भी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए देखते रहिए ओटीटी इंडिया, रग रग में हिंदुस्तान।